कभी कभी भगवान को भी भक्तों से काम पड़े। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। कभी कभी भगवान को भी भक्तों से काम पड़े। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। अवध छोड़ प्रभु बन को धाए। अवध छोड़ प्रभु बन को धाए। सिया राम गंगा तट आए। सिया राम गंगा तट आए। केवट मन ही मन हर्षाए। घर बैठे प्रभु दर्शन पाए। घर बैठे प्रभु दर्शन पाए। केवट मन ही मन हर्षाए। घर बैठे हरि दर्शन पाए। हाथ जोड़ कर प्रभु के आगे केवट मगन खड़े। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। कभी कभी भगवान को भी भक्तों से काम पड़े। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। बोलिए भक्तवत्सल भगवान की। भक्तराज केवट महाराज की जय हो। प्रभु बोले तुम नाव चलाओ। बोले तुम नाव चलाओ। पार हमें केवट पहुँचाओ। पार हमें केवट पहुँचाओ। केवट कहता सुनो हमारी। चरण धूल की माया भारी। चरण धूल की माया भारी। मैं गरीब नैया मेरी नारी ना होए परे। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। कभी कभी भगवान को भी भक्तों से काम पड़े। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। जाना था गंगा पार प्रभु केवट की नाव चढ़े। भगवान बोले कि केवट ये क्या कह रहे हो। केवट ने कहा प्रभु छुअत सिला भई नारी सुहाई। पाहन ते न काट कठिनाई। तरुणियों मुनि घरणी होई जाई। प्रभु मैं तो एक ही पत्नी से हाफू हाफू हो गया हूँ। अगर दो दो हो गई तो फिर कैसे बात बनेगी। इसलिए प्रभु आपके आने से पहले आपकी महिमा मेरे तक आ गई है। आपकी चरण धूल बड़ी जादू भरी है नाथ। जो प्रभु पार अवस गा चाहू। जो प्रभु पार अवस गा चाहू। मोहि पद पदम पखारन कहूँ। मोहि पद पदम पखारन कहूँ। प्रभु अगर आपको पार जाने तो फिर मैं आपके चरण दूं। आप मुझे आज्ञा दीजिए। पद कमल
धोकर तब आपको नाव पे। और देखो ठाकुर, ये मत सोचिएगा मुझे आपसे कुछ चाहिए, मुझे आपकी शपथ, आपके पिताजी की शपथ। लखन ने कहा देखो भैया, ये हमारे पिताजी तक जाता है। जैसे ही कोष से तीर निकाला लखन ने केवट को मारने के लिए, केवट बोले लखन मैं जानता हूं आप शेषावतार हैं, जरा जरा सी बात पे फुतकारने लग जाते हैं, लेकिन मैं आपके बाण वाण से डरता नहीं हूं, क्योंकि जिस मरने ते जग डरे मेरे मन आनंद, मरने ही ते पाइए पूर्ण परमानंद। गंगा का किनारा है, प्रभु सामने खड़े हैं, आपके बाण से मरूंगा, मेरी मृत्यु धन्य हो जाएगी लखन भैया, और मेरी पत्नी रोती रोती आएगी, और ठाकुर तो दयालु है, द्रवित हो जाएंगे, मेरी अंत्येष्टि करेंगे, और जब मेरी अंत्येष्टि करेंगे तो मेरी 13वीं भी तो भगवान को ही करनी पड़ेगी। लखन सोचे हे भगवान, इतना लंबा प्रोग्राम, चुपचाप बाण तरकश में धर लिया। भगवान की केवट की बातें सुनकर, सुन केवट के बैन प्रेम लपेटे अटपटे, विहसे करुणाएं चितई जानकी लखन सन, चितई जानकी लखन सन, चितई जानकी लखन सन। भगवान मुस्कुराए केवट की बातें सुनकर, और जानकी और लखन को देखा। भगवान याद दिला रहे हैं कि जानकी, ये केवट वही है क्षीर सागर का कछुआ। चरण छूने के लिए भगवान के नजदीक आया, लेकिन शेष के लक्ष्मी जी के कहने पे शेष ने दूर फेंका, प्राण पखेरु उड़ गए, और वही कछुआ केवट बना है, अब प्रभु के चरण धोने की जिद कर रहा है। कृपा सिंधु बोले मुस्काई, कृपा सिंधु बोले मुस्काई, सोई करू जेहि तब नाव न जाई, सोई करू जेहि तब नाव न जाई। बेगयान जल पाए उतारू, बेगयान जल पाए पखारू, होत विलंब उतारई पारू, होत विलंब उतारई पारू। भगवान बोले कि जरा जो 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 मन में आए सो कर लो। देखो केवट, जल्दी जल्दी जल लाओ, फिर पानी लाकर मेरे चरण धो लो और पार ले चलो। केवट बोला प्रभु आपको जल्दी है क्या, कहीं डेट फिक्स है आपकी, ऐसा तो नहीं है ना, कहीं तिथि निश्चित नहीं है, तो फिर मुझे आनंद क्यों नहीं देते ठाकुर। और फिर गंगा जल नहीं, मैं तो घर जाऊंगा प्रभु, वहां से जल लाऊंगा, और फिर मेरे घर से निकलेगी राम सखा सरकार तेरे प्रेम की गंगा। जासु नाम सुमिरित एक बारा, जासु नाम सुमिरत एक बारा, उतरई नर भव सिंधु अपारा, उतरहि नर भव सिंधु अपारा। सोई कृपाल के वटहि निहोरा, जही जग किसती हूँ पगहु ते थोरा, जेहि जुग कीर्तिस पगहित धोरा। भगवान केवट की तरफ देख रहे, और केवट घर की तरफ दौड़ा। लखन ने हाथ पकड़ा, कहाँ जा रहे हो? अरे शुभ कार्य बिना पत्नी के होते नहीं लखन भैया, पत्नी आई है, लाओ ना, जल्दी लाओ, वो लकड़ी का कठौता कहाँ है? पत्नी ने कहा अरे क्या कर रहे हो? भगवान के लिए लकड़ी के कठौते नहीं, सोने चांदी के बर्तन होते हैं जिसमें भगवान के चरण धोए जाते हैं। केवट ने कहा तेरी बुद्धि पे पत्थर पड़ गए, सोने चांदी के बर्तन घर में है नहीं, होते भी तो मैं उसमें भगवान के चरण ना धोता। अरे लकड़ी का कठौता कोमल होता है देवी, प्रभु के चरण धोएंगे और फिर इसी कठौते में रोज आटा गूंद गूंद के रोटी पकाया करेंगे, रोज भगवान के चरण अमृत का प्रसाद पाया करेंगे। केवट ने एक क्षण में अपनी दरिद्रता गरीबी के बोध को छिटक के दूर फेंक दिया। केवट राम रजायस पावा, पानी कठौता भरी ले आवा, पानी कठौता भर ले आवा। अति आनंद उमग अनुरागा, चरण सरोज पखारन लागा,
चरण सरोज पखारन लागा। झूम झूम के केवट भगवान के चरण धो रहे हैं और भगवान कह रहे हैं केवट इतना मत हिलो, हमें डर लग रहा है, हम गिर जाएंगे। तो भगवान ऐसा करो, अपने हाथ मेरे सिर पे धर लो और अपने चरण मेरे हाथों में दे दो। क्या दृश्य है, आनंद है। वर्षई सुमनस सकल सिहाई, एहि सम पुण्य पुंज को नाही। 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 बरसे फूल गगन से ऐसे भक्त के भाग जगे। जना था गंगा पार प्रभु के वट के नाव चढ़े। जाना था गंगा पार प्रभु के वट के नाव चढ़े। जैसे ही केवट ने भगवान के चरण धोए, भगवान बोले कि केवट अब चलें उस पार। केवट बोले प्रभु ऐसे कैसे होगा, जब तक बाकी जो पहले आए हैं वो पार नहीं जाएंगे। रामभद्र बोले कि केवट जी यहाँ तो कोई नहीं दिखाई देता। तो केवट ने कहा ये बताओ प्रभु आप विद्यालय गए थे? हाँ गए थे। तो आपने मंत्र सीखे? हाँ भैया। तो तर्पण के मंत्र आते हैं आपको? भगवान बोले हाँ भैया आते हैं। तो ऐसा है प्रभु, पितरलोक में मेरे पितर पार जाने की प्रतीक्षा कर रहे हैं, जब तक वो पार नहीं जाएंगे तब तक मैं आपको पार नहीं ले जाऊंगा, इसलिए मैं उनको जलांजलि दूंगा और आप तर्पण के मंत्र पढ़िए। चलो शुरू हो जाओ भैया, लगता है आज तो केवट के घर की झाड़ू बुहारी भी हम ही को करनी पड़ेगी। पद पखार जल पान कर आप सहित परिवार, पितर पार कर प्रभु पुनि मुदित गयौ लई पार। पितर पार कर प्रभु पुनि मुदित गयौ लई पार। पितरों को पार करके नाव में बैठाया है। चलो प्रभु नाव में बैठो। और जैसे ही नाव में ठाकुर सवार हुए जानकी लखन सहित, तो गंगा मैया व्याकुल होके ऊंची ऊंची तरंगे भरने लगी। और केवट कहता है गंगे अधीर मत हो, धीरे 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 बहो, क्योंकि आज तारणहार मेरी नाव में आके विराजे। बड़ा सुंदर अद्भुत दृश्य है।